दोस्तों, खर्राटे की समस्या बहुत ही परेशानी में डालने वाली होती है। स्पेशली पार्टनर को रात के समय नींद खराब हो जाती है, कई मामलों में तो तलाक तक हो गया है। तो एक घरेलू नुस्खा है, उससे आप अपने खर्राटों को बंद कर सकते हैं। आपको क्या करना है, रात को सोने से पहले घी को हल्का गुनगुना करके एक एक बूंद दोनों नाक में डालें। आपको खर्राटे की समस्या से आराम मिल जाएगा और आपका पार्टनर भी सुकून भरी नींद ले सकेगा। मैं मिलूँगा नए वीडियो में, तब तक जुड़े रहिए हमारे चैनल से और उसके लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। धन्यवाद।